الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون ولما فصلت العير اور جب جدا ہوا قافلہ فصلہ کا مطلب روانہ ہونا شہر سے نکلنا تو سیدنا یوسف علیہ السلام کو بھائی ملے اور انہوں نے سیدنا یوسف علیہ السلام سے غلے کا مطالبہ کیا اور کہا کہ ہمارے پاس پونجی بھی کم ہے اور ہمارے گھر والوں کو بڑی تکلیف اور دکھ پہنچا ہے تو آپ ہمیں غلہ بھی دیں اور آپ بنیامین کے بارے میں بھی کوئی فیصلہ فرمائیں ہمارے پاس قیمت بھی کم ہے ہم پر احسان کریں تو سیدنا یوسف علیہ السلام ان کا دل پسیج گیا اور وہ انہوں نے بھائیوں کو بتا دیا کہ میں ہی یوسف ہوں اور بنیامین میں نے ان کو عزت و احترام سے اپنے پاس رکھا ہوا ہے اور بھائیوں کو ان کی کارستانیاں یاد کروائیں کہ تم نے پہلے یوسف کے ساتھ اور بنیامین کے ساتھ تم کیا کرتے تھے کبھی تم نے اس پر غور کیا ہے تو بھائیوں نے اپنی غلطی کا اعتراف کیا اور سیدنا یوسف علیہ السلام کی فضیلت اور مقام جو اللہ نے انہیں دیا تھا اس مقام کا بھی اعتراف کیا اور کہا لقد آثرک اللہ علینا اللہ کی قسم اللہ نے آپ کو ہم پر ترجیح دی ہے اور ہم ہی خطا کار تھے تو اب حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں فرمایا کہ جاؤ میری قمیص لے جاؤ اور جا کر حضرت یعقوب علیہ السلام کے چہرے پر میرے باپ کے چہرے پر ڈال دینا تو وہ جو غم کے مارے ان کی بینائی چلی گئی ہے تو وہ ان کی بینائی واپس لوٹ آئے گی اور پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے کہا کہ اپنے سب گھر والوں کو میرے پاس مصر میں لے آؤ اب یہ سارا واقعہ ہم نے کل پڑھا تھا تو اب یہ قافلہ مصر سے روانہ ہوا ہے کنعان کی طرف واپس سیدنا یعقوب علیہ السلام کی طرف جو کنعان رہتے تھے حضرت یوسف کے بھائی بھی تو یہ واپسی حضرت یوسف کی قمیص لے کر تاکہ وہ باپ کے چہرے پر ڈالی جائے اور پھر باپ کو اور تمام گھر والوں کو لینے کے لیے یہ قافلہ اب مصر سے نکلا ہے واپسی کے لیے اب یہاں سے یہ قافلہ نکلا ہے ولما فصلت العیر اور جب قافلہ جدا ہوا روانہ ہوا یعنی مصر سے کنعان جانے کے لیے قال ابوہم تو کہا ان کے باپ نے انی لاجد ریح یوسف بے شک میں البتہ میں پا رہا ہوں یوسف علیہ السلام کی خوشبو ریح بو تو یہاں خوشبو مراد ہے میں یوسف کی خوشبو پا رہا ہوں لولا ان تفندون اگر نہ یہ کہ تم مجھے پاگل سمجھو اگر تم میرا مذاق نہ اڑاؤ تو میں یوسف کی خوشبو پا رہا ہوں وہاں سے وہ قافلہ نکلا مصر سے اور یہاں سے اللہ تعالیٰ نے معجزاتی طور پر سیدنا یعقوب علیہ السلام کو سیدنا یوسف علیہ السلام کی خوشبو پہنچا دی کنعان میں حضرت یعقوب موجود ہیں اور ابھی وہاں سے قافلہ نکلا ہے مصر سے تو حضرت یعقوب علیہ السلام کو سیدنا یوسف علیہ السلام کی خوشبو آنا شروع ہو گئی تو وہ جو وہاں موجود تھے ان کے پاس گھر والے وہ ان سے کہنے لگے اگر تم مجھے بے وقوف نہ سمجھو تو مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے اب دیکھیے کہ بھائیوں کو تو پتہ لگ گیا کہ یہ عزیز مصر جو مصر کے تخت پہ بیٹھا ہے یہی یوسف ہے علیہ السلام لیکن ابھی بھائی مصر سے نکلے ہیں ابھی واپس کنعان پہنچ کر انہوں نے باپ کو بتایا نہیں ہے اور ابھی باپ کو معلوم نہیں ہے کہ یوسف علیہ السلام مل گئے ہیں اور بنیامین بھی جیل میں نہیں ہیں اور معاملات جو سارے تھے
वो हल हो गए हैं। तो अभी याकूब अलैहिस्सलाम को इस बात का इल्म नहीं हुआ, भाइयों की तरफ से ये बात बताई नहीं गई, भाई अभी निकले हैं मिस्र से। अल्लाह ने मौजज़ाती तौर पर याकूब अलैहिस्सलाम को तो यूसुफ़ की खुशबू सूंघवा दी। अब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, पहले भी यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का तज़किरा करते थे बहुत ज़्यादा, और इतना तज़किरा करते थे कि कई दफ़ा घर वाले वो मलामत करते कि आप इतना ज़्यादा तज़किरा न करें हज़रत यूसुफ़ का, इतना उनको याद न करें। जिस तरह हमने पीछे पढ़ा चंद आयात पहले कि जब हज़रत यूसुफ़, जब बिन्यामीन भी वापस ना आए, बड़ा भाई भी वापस ना आया, तो हज़रत यूसुफ़ इन अपने इन बेटों की याद के साथ यूसुफ़ की याद मज़ीद ताज़ा हो गई और बाप की आंखें सफ़ेद हो गईं। वबियदत आईनाहु मिनल हुज़्न फ़हुव कज़ीम, तो उस वक़्त भी घर वालों ने तवज्जो दिलाई हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को, तल्लाहि तफ़्तऊ तज़्कुरू यूसुफ़ हत्ता तकूना हरज़ा अव तकूना मिनल हालिकीन, अल्लाह की कसम आप तो यूसुफ़ का तज़किरा करते रहेंगे हत्ता कि आप हलकान हो जाएंगे, आप घुल घुल के आप घुल जाएंगे या आप हिलाक ही हो जाएंगे, इतना आप याद करते हैं यूसुफ़ को। तो इतने याद करने से आप हलकान होकर, आप घुल घुल कर ही आप ख़त्म ना हो जाएं। बाप की मोहब्बत भी थी और यानी उनका कहना ये था कि इतना ज़्यादा याद ना करें, इतना ज़्यादा याद करेंगे तो ये आपकी सेहत के लिए नुकसानदेह होगा। तो घर वाले बाज़ दफ़ा इस बात पर मलामत भी करते, तंबीह भी करते, तो इसीलिए फरमा दिया कि मैं यूसुफ़ की खुशबू पा रहा हूँ, तो अगर तुम मुझे बेवकूफ़ ना समझो, तुम द्वारा ये बात ना कहो कि आप जो है ये वही है, तो यूसुफ़ की मोहब्बत की शिद्दत है, उस वो शिद्दत खुशबू बनकर आपको आ रही है, तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम वो घर वालों से कहने लगे मुझे यूसुफ़ की खुशबू आ रही है, अगर तुम मुझे बेवकूफ़ ना समझो। क़ालू तल्लाही, उन्होंने कहा जो घर में जो लोग मौजूद थे, अल्लाह की कसम इन्नका लफ़ी ज़लालिकल क़दीम, कि बेशक आप तो अलबत्ता अपनी उसी पुरानी गुमराही में हैं। ज़लालिका लफ्सी मतलब गुमराही, यहाँ मुराद गलती, यानी वो जो हम आपको कहते हैं ठीक है यूसुफ़ अलैहिस्सलाम नहीं है, बड़ी परेशानी है, बड़ा गम है, तो लेकिन अब आपको हज़रत यूसुफ़ की खुशबू भी आना शुरू हो गई है, पहले आप सिर्फ तज़किरा ही करते थे, याद ही करते थे उन्हें, और अब उनकी खुशबू का जिक्र भी कर रहे हैं, तो ये वही आपकी गलती है जिसका हम आपके सामने इजहार करते रहते हैं। तो घर वालों ने फिर मलामत की, फिर तंबीह की याकूब अलैहिस्सलाम को कि आप इतना ज़्यादा यूसुफ़ को याद ना किया करें, आपके इतने ज़्यादा याद करने की वजह से आपको हज़रत यूसुफ़ की खुशबू अब आना शुरू हो गई है, पहले तो सिर्फ तज़किरा ही होता था, अब खुशबू भी आना शुरू हो गई है, हालांकि ये मौजज़ाती तौर पर था। अच्छा आप देखें अल्लाह ताला की कुदरत और हकीकते हाल कि अल्लाह ने जब चाहा तो अल्लाह ने ये मिस्र और कनान का कितना फ़ासला है आपस में, तो अल्लाह ने इतनी दूर से मौजज़ाती तौर पर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खुशबू पहुँचा दी सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम तक, और जब अल्लाह ने नहीं चाहा तो अब हज़रत यूसुफ़ को भाइयों ने कुएं में डाला था, उस वक़्त सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम को तो यूसुफ़ की खुशबू नहीं आई, हालांकि अगर उस वक़्त खुशबू आ जाती तो हज़रत याकूब फरमाते कि मुझे फ़लाँ कुएं के पास ले चलो, मुझे फ़लाँ जगह ले चलो, मुझे इस तरफ से यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खुशबू आ रही है, वो ज़िंदा हैं अभी, और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को यकीन था कि हज़रत यूसुफ़ ज़िंदा हैं, उन्हें भेड़िए ने खाया नहीं है, तो ख़्वाब वगैरह की वजह से अल्लाह ने जो अल्लाह की तरफ से वही होती थी और ख़्वाब, उसकी वजह से सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम को तो इस बात का यकीन था कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ज़िंदा हैं, लेकिन उस वक़्त खुशबू नहीं आई जब हज़रत यूसुफ़ उसी शहर में थे, लेकिन अब जब इतने दूर हैं और मिस्र में मौजूद हैं और वहाँ से हज़रत यूसुफ़ की कमीज़ लेकर भाई चले हैं, तो अल्लाह ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खुशबू पहुँचा दी सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम तक,
इससे पता लगता है कि ये सारी अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुदरत है और हर चीज़ अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाथ में है। और ये इल्मे गैब के दावे करना गैरुल्लाह के लिए, ये सारे ढकोसले बनाए हुए हैं लोगों ने। अगर इतना ही इल्मे गैब था सैयदना याकूब अलैहि सलाम को, तो हज़रत यूसुफ़ अलैहि सलाम कुएं में है उसी शहर में उसी इलाके में, तो याकूब अलैहि सलाम को नहीं पता लगा। काफ़ला आया सैयदना यूसुफ़ अलैहि सलाम को अगवा करके ले गया, उन्होंने बेच दिया यूसुफ़ अलैहि सलाम को और मिस्र में उन्हें ले जाया गया। सैयदना याकूब अलैहि सलाम को पता नहीं लगा, हज़रत बिन्यामीन को पता नहीं लगा, दीगर भाइयों को पता नहीं लगा। हज़रत यूसुफ़ अलैहि सलाम मिस्र के तख्त पे बैठे हैं, बाप को नहीं पता कितना अरसा हो गया है। तीसरी दफ़ा भाई आए हैं गल्ला लेने के लिए, अब इन 3 दफ़ा के दरमियान कितना फासला है। और सैयदना यूसुफ़ अलैहि सलाम कम से कम वो 7 साल जो खुशहाल देखें, बादशाह ने हज़रत यूसुफ़ अलैहि सलाम को वजारत ख़जाना उनके सपुर्द कर दी, वो 7 साल जो खुशहाली के थे वो भी गुजरे, और वो जो अब कहत साली के 7 साल हैं वो भी गुजर रहे हैं। सैयदना यूसुफ़ अलैहि सलाम तख्त पे बैठे हैं, बाप को नहीं पता, कोई इल्मे गैब नहीं है। और अब वहाँ से भाई कमीज लेकर चले हैं, अल्लाह ने चाहा तो अल्लाह ने खुशबू सूंघवा दी, खुशबू वहाँ पहुँच गई। तो ये सारे के सारे अल्लाह रब्बुल आलमीन के कारनामे हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन की कारगुजारी है। अल्लाह जो चाहे करें, इंसान के पास चाहे वो वली चाहे वो नबी ही क्यों ना हो, उसके पास खुदाई इख्तियारात नहीं है, इल्मे गैब नहीं है, अल्लाह के ख़जाने नहीं है उसके पास, वो हाजत रवा मुश्किल कुशा नहीं होता। बड़े बड़े अंबिया, बड़े बड़े जलीलुल कदर रसूल पैगंबर मुकर्रब अल्लाह के, वो शदीद आजमाइशों का शिकार रहे हैं, बड़ी बड़ी उन पर आजमाइशें और तकलीफ़ें आई हैं। अगर उनके पास इल्म गैब होता या वो हाजत रवा मुश्किल कुशा होते तो ये मुश्किलात उन्हें ना आती, उन्हें फिर इतना इंतज़ार ना करना पड़ता। अब ये 20 साल 30 साल 40 साल ये कितना अरसा है सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की गुमशुदगी का, तो ये सारा अरसा हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने और बाकी भाइयों ने परेशानी में गुजारा है। इसके बावजूद ये अकीदा रखना कि वलियों को और नबियों को गैब का इल्म होता है, ये तो बस फिर एक ढकोसला ही है, अल्लाह माफ़ करे। فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا। पिछली आयात से भी महसूस होता है कि सैयदना याकूब अलैहि सलाम कहने को नबी भी थे, जलीलुल कदर पैगंबर थे, बूढ़े हो चुके थे, तो हज़रत यूसुफ़ के मामले में घर वाले उन्हें यानी एक लिहाज से वो कहते थे कि आप यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं और आप उनका ज़्यादा तज़किरा करते हैं, और इस पे मतून भी करते थे सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम को। और सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम को ये चीज़ घर वालों की बर्दाश्त करनी पड़ती, ये भी एक आजमाइश थी कि आप इतनी मोहब्बत क्यों करते हैं। पहली बात है कि यूसुफ याकूब अलैहिस्सलाम फ़र्क नहीं करते थे भाइयों में ज़ाहरी तौर पर, अमली तौर पर ये दिली मामला था। और फिर इसके पीछे सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कहते हैं होनहार बिरवा के चिकने चिकने बात, तो वो जो बचपन से ही सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खूबियाँ, उनकी अच्छी आदतें, उनका हुसन और बाकी चीज़ें, वो जब नज़र में थी तो उससे दिल के अंदर मोहब्बत ज़्यादा हो जाए किसी की, तो इस पर बंदे का इख्तियार भी नहीं होता। और फिर सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम के दिल में हज़रत यूसुफ की मोहब्बत हमेशा रही, तो इस पर भी घर वाले कई दफ़ा मतून कर देते थे। ये भी एक आजमाइश थी सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम की। उन्होंने ज़िक्र तो किया मुझे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खुशबू आ रही है, लेकिन साथ ही कहा कि मुझे बेवकूफ़ ना समझो। तो बहरहाल घर वालों ने वही कहा कि आप तो अपनी पुरानी रविश पर हैं, अपनी पुरानी गलती और पुराना वो जो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की मोहब्बत, जो शदीद मोहब्बत आपके दिल में है, ये वही चीज़ है।
तो कोई खुशबू वगैरह नहीं है। फलम्मा अन जाअ अल बशीरु, पस जब ये के आ गया बशारत देने वाला, अलकाहु अला वजहिही, उसने डाला उसको यानी कमीज को, अला वजहिही उसके चेहरे पर यानी याकूब अलैहिस्सलाम के चेहरे पर, फरतद्दा बसीरा, पस वो लौट आए देखते हुए। अब वो भाइयों का काफिला वापस पहुंच गया घर, और घर पहुंचकर उन्होंने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की हिदायत के मुताबिक हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की कमीज बाप के चेहरे पर डाल दी और बाप की बिनाई लौट आई। अब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने यह बात मिस्र में ही फरमा दी थी, जाओ मेरी कमीज ले जाओ और मेरी कमीज मेरे बाप के चेहरे पर डाल देना, तो इससे मेरे बाप की बेनाई वापस लौट आएगी। अब इस किस्म की आयात से भी ये लोग इस्तदलाल करते हैं, देखो जी हज़रत यूसुफ़ को कैसे पता लगा, भाई हज़रत यूसुफ़ अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के पैगंबर हैं, और अल्लाह के पैगंबर पर अल्लाह की वही नाजिल होती है, तो अल्लाह ने वही से बता दिया, ये एक मोजज़ा है। अगर इस किस्म के मोजज़ात से इस्तदलाल करने लगें और इस किस्म के मोजज़ात से नबियों को आलिमुल गैब कहने लगें, तो नबियों को फिर नबी मानने का और मकसद क्या है? यानी जब नबी को नबी माना जाता है, जब नबी की नबूवत पर ईमान लाया जाता है, तो गोया कि इस बात पर ईमान लाया जाता है उन पर अल्लाह की तरफ से वही होती है, और अल्लाह की तरफ से वही, अल्लाह ताला वही में बहुत सारे मोजज़ात दे सकते हैं, अल्लाह ताला बहुत सी माजी की बातें बता सकते हैं जो अल्लाह चाहें, अल्लाह मुस्तकबिल की बातें बता सकते हैं जो अल्लाह चाहें, तो ये अल्लाह की तरफ से ये बातें वही की जाती हैं। अल्लाह की तरफ से वही ये बातें जब होती हैं तो नबी को गैबी बाज़ उमूर पर इतला हो जाती है, बाज़ गैबी उमूर का नबी को पता लग जाता है जो अल्लाह बताना चाहते हैं। तो इससे नबी का आलिमुल गैब होना नबी की ज़ाती सलाहियत तो साबित नहीं होती, अल्लाह जो बताना चाहें अल्लाह बता दें, अल्लाह जो सिखाना चाहें अल्लाह सिखा दें, यही तो नबूवत का मतलब है। लेकिन नबी अब आलिमुल गैब हो गया है, आलिमुल गैब होना तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत है, और अल्लाह फरमाते हैं कुरान करीम में सराहत के साथ कि ना आसमान में कोई आलिमुल गैब है ना ज़मीन में कोई आलिमुल गैब है। सूरह नमल में बड़ी वजाहत के साथ अल्लाह ताला ने फरमाया है कि قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ، کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوایا کہ آپ اس بات کا اعلان کریں، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے حکم دیا آپ اس بات کا اعلان کریں، انہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور دیگر انبیاء اولیاء کو لوگ کہتے ہیں وہ عالم الغیب، کہہ دیجئے نہیں جانتا کوئی بھی جو آسمانوں میں ہو یا زمین میں ہو غیب کو الا اللہ سوائے اللہ کے، وما یشعرون ایان یبعثون، جن بزرگوں جن نبیوں ولیوں کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ وہ غیب جانتے ہیں، وہ جو فوت ہو چکے ہیں قبروں میں ہیں، تو انہیں تو اتنا بھی معلوم نہیں ہے کہ قیامت کب آئے گی اور قیامت کے بعد زندگی کب ہوگی اور قیامت کے بعد کب میدان محشر لگے گا اور کب لوگ زندہ کیے جائیں گے، نبیوں ولیوں کو تو اتنا بھی علم نہیں ہے، پھر انہیں عالم الغیب سمجھنا، یہ تو بہت بڑی جسارت ہے، اللہ رب العالمین کی صفات انہیں دینا، اور اللہ صراحت سے فرما رہے ہیں وہ غیب نہیں جانتے، اور اللہ نبیوں سے کہلوا رہے ہیں، اور نبی اعلان کرتے ہیں جگہ جگہ قرآن کریم میں، قُلْ لَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبِ، کہہ دیجئے میں نہیں کہتا تم سے کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، ولا اعلم الغیب، میں غیب بھی نہیں جانتا، ولا اقول لکم انی ملک، نہ ہی میں تمہیں کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں۔ یہ ساری وہ باتیں ہیں کہ جس کے بارے میں لوگ دوسرا عقیدہ رکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نبیوں کے پاس اللہ کے خزانے ہیں، نبی فرماتے ہیں کہ میرے پاس اللہ کے خزانے نہیں ہیں، لوگ کہتے ہیں نبی عالم الغیب ہوتے ہیں، نبی فرما رہے ہیں کہ میں عالم الغیب نہیں ہوں، لوگ کہتے ہیں نبی بشر نہیں ہیں وہ فرشتہ ہیں، وہ نور ہیں، تو نبی اللہ کے حکم سے فرماتے ہیں ولا اقول لکم انی بشر، میں تمہیں یہ بھی نہیں کہتا کہ میں، ولا اقول لکم انی ملک، میں تمہیں یہ بھی نہیں کہتا کہ میں فرشتہ ہوں، باقی نبی کوئی
ऐसी बात बता दे कि मेरी कमीज ले जाओ, बाप के चेहरे पर डाल देना, बाप की बिनाई लौट आएगी। तो ये बात सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वही की रोशनी में की है। वो नबी हैं अल्लाह ताला के, अल्लाह की तरफ से ये मौजज़ा है। अब मौजज़ों से अगर हम इस्तेदलाल करने लगें तो मौजज़ों से इस्तेदलाल तो नहीं होता आम हालात पर। अब सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से मुर्दों को ज़िंदा कर देते थे। अब इससे हम ये समझना शुरू कर दें कि हज़रत ईसा या दीगर अंबिया अलैहिस्सलाम वो अल-मुहयी हैं, वो लोगों को ज़िंदा करने वाले हैं, ये इस्तेदलाल तो नहीं किया जा सकता मौजज़ों से। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मट्टी का पुतला बनाते थे, उसमें फूंक मारते थे, अल्लाह के हुक्म से उसमें रूह फूंकी जाती थी और वो ज़िंदा परिंदा हो जाता था। अब इससे हम ये इस्तेदलाल कर, ये मौजज़ा है, अल्लाह के हुक्म से ये होता था। कुरान में जगह जगह अन्नी अखलुकु लकुम मिन अत्तीनी कहैअति अत्तैर फअनफुखु फीही फयकूनु तैरन बिइज़्निल्लाह, मैं फूंक मारूंगा पुतला बनाकर मिट्टी का, तो अल्लाह के हुक्म से वो परिंद, वो जीता जागता परिंदा बन जाएगा। तो ये मौजज़ात से इस्तेदलाल नहीं होता आम हालात पर। अल्लाह की तरफ से मौजज़ात नबी के हाथ पर सादिर होते हैं और इससे नबी की नबूवत की दलील पता लगती है। ये पता लगता है कि ये अल्लाह के नबी हैं, ये इनका ज़ाती कमाल नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से है। तो सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वही की रोशनी में बताया था कि मेरी कमीज मेरे बाप के चेहरे पर डाल देना, उनकी बिनाई लौट आएगी, और ऐसे ही हुआ। قال ألم أقل لكم, तो याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब भाई पहुँचे हैं कनान और आकर हज़रत यूसुफ की हिदायत के मुताबिक हज़रत यूसुफ की कमीज़ बाप के चेहरे पर डाली है और बाप की बिनाई लौट आई है, खुशियाँ लौट आई, गम दूर हो गए, अल्लाह की रहमत हो गई। तो बाप ने कहा अलम अक़ुल लकुम, क्या नहीं मैंने तुम्हें कहा था, इन्नी आलमु मिनल्लाहि मा ला तअलमून, मैं वो चीज़ें जानता हूँ अल्लाह से जो तुम नहीं जानते, मेरा अल्लाह पर वो ईमान और यकीन है जो तुम्हारा नहीं है, मैं अल्लाह का नबी हूँ, अल्लाह ने मुझे नबूवत और रिसालत से सरफराज किया है, मुझ पर अल्लाह की तरफ से वही आती है। और फिर वो जो सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्वाब था, और फिर नबी का जो ईमान और यकीन होता है अल्लाह पर, वो गैर नबी का तो नहीं होता, चाहे वो नबी की औलाद ही क्यों ना हो। तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि देखो, मैं कहता था कि मुझे यूसुफ की खुशबू आ रही है और तुम मुझे मलामत करते थे, मैं अल्लाह पर उम्मीद रखता था कि अल्लाह यूसुफ को भेज देंगे, देखो अल्लाह ने यूसुफ के बारे में ख़बर दे दी। قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا, उन्होंने कहा ए हमारे अब्बा जान, استغفر لنا ذنوبنا, बख्शिश तलब करें हमारे लिए, ذنوبنا हमारे गुनाहों की, ए अब्बा जी अल्लाह से हमारे गुनाहों की बख्शिश तलब करें, अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह हमारे गुनाह माफ़ कर दे, हमने बड़ी कमियाँ, बड़ी कोताहियाँ, बड़ी ज़्यादतियाँ की हैं। हज़रत यूसुफ के सामने भी उन्होंने इस बात का इकरार किया, قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين, अल्लाह की कसम अल्लाह ने आपको हम पर तरजीह दी है और हम ही ख़ताकार थे। यानी देखिए, पहले वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खूबियाँ और उनके हुसन और दीगर चीज़ों की वजह से वो हसद करते थे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से, और वो कहते थे बाप हज़रत यूसुफ से ज़्यादा मोहब्बत क्यों करते हैं। तो अब उनका हसद ख़त्म हो गया और अब उनको अपनी कमियां कोताहियां नुमाया होकर उनके सामने आ गईं और उन्होंने इकरार किया कि हम ही ख़ताकार हैं। और जब एक इंसान पेशमानी का इजहार करता है, नदामत का इजहार करता है और अपनी ग़लती का इकरार करता है, तो ये नदामत का इजहार और अपनी ग़लती का इकरार, असल तौबा यही है। जब इंसान अपने आप समझे कि मुझसे ग़लती हुई है, मुझसे ख़ता हुई है, और इंसान नदामत का इजहार करे अपने अमल पर, तो अन्नदमु हुवत तौबा, यही तौबा है। फिर इंसान अल्लाह के सामने रोता भी है, गिड़गिड़ाता भी है और अपने गुनाहों की माफ़ी भी मांगता है,
इंसान को एहसास तो हो। तो अब भाइयों ने बाप के सामने भी अपनी कमी कोताही का एतराफ़ किया, बाप के हक़ में भी बड़ी ज़्यादती हुई थी, और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से भी अपनी कमी कोताही का एतराफ़ किया, हज़रत यूसुफ़ के बारे में बड़ी ज़्यादती हुई थी, और साथ ही बाप से कहा कि अब्बा जी आप अल्लाह के नबी हैं, आप नेक बरगुज़ीदा हैं, आपका अल्लाह से करीबी ताल्लुक़ है, तो आप अल्लाह से हमारे बारे में हमारे गुनाहों की माफ़ी मांगे। इन्ना कुन्ना खातिन, बेशक हम खताकार हैं। फिर खातिन ये मुजर्रद से है, और मैं बता चुका हूँ कई मरतबा कि अगर ये मुजर्रद से आए तो इसका मतलब गुनाहगार होना होता है, और अगर ये बाब इफ़ाल से आए अख्ता युख्तिउ इख्ता और मुख्ति, तब ये ग़लती से नादानी में ग़लती हो जाने के माने में आता है। जिस तरह हमें दुआ सिखाई गई, ये रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना अव अख्ताना, ऐ अल्लाह अगर हम भूल जाएँ या हमसे कोई ग़लती हो जाए ना दानिस्तगी में, तो ऐ अल्लाह हमारा मुआख़ज़ा ना करना। अव अख्ताना, ये बाब फ़ाल से है। बाब फ़ाल से जब ये आए अख्ता युख्तिउ इख्ताफ़ व मुख्ति, तो फिर ये ना दानिस्तगी में ग़लती हो जाए ला इल्मी में, इसका इतलाक़ उस पर होता है। लेकिन अगर ये मुजर्रद से आए तो फिर इसका मतलब ना दानिस्तगी में ग़लती हो जाना नहीं, बल्कि इसका मतलब अल्लाह की सरी नाफरमानी। उन्होंने कहा हम ही ख़ताकार हैं, हम गुनाहगार हैं, तो ऐ अब्बा जी हमारे बारे में अल्लाह से इस्तग़फ़ार करें। قال سوف استغفر لكم ربي, फरमाया अन करीब मैं इस्तग़फ़ार करूँगा तुम्हारे लिए अपने रब से। इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, बेशक वो यानी मेरा रब वो बहुत बख्शने वाला बहुत रहम करने वाला है। फरमाया कि मैं ज़रूर अपने रब से तुम्हारे बारे में इस्तग़फ़ार करूँगा। तुमसे ग़लती हुई है, जब तुम ग़लती का इकरार कर रहे हो, तौबा करना चाहते हो, तो बड़ी अच्छी बात है, मैं ज़रूर तुमसे तुम्हारे बारे में अल्लाह ताला से माफ़ी तलब करूँगा, तुम्हारे बारे में दुआ करूँगा। अल्लाह ताला बहुत गफूर हैं, बहुत रहीम हैं, कोई बंदा शर्मसार हो तो अल्लाह ताला माफ़ कर देते हैं, मैं अल्लाह ताला से दुआ करूँगा। फौरी दुआ नहीं की, बल्कि कहा कि मैं अनकरीब दुआ करूँगा। बाद मुफस्सिरीन कहते हैं इसलिए ताकि पहले हज़रत यूसुफ़ से पूछ लें कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने भी माफ़ कर दिया है कि नहीं किया, क्योंकि हज़रत यूसुफ़ के बारे में ज़्यादती हुई थी, तो जिससे ज़्यादती हुई वो माफ़ी ना करे तो पहले ये तो पता लगे उसने माफ़ किया कि नहीं किया। बाद मुफस्सिरीन कहते हैं कि मकसूद ये है कि मैं अभी नहीं, मैं रात की सहरी के वक़्त तुम्हारे लिए इस्तग़फ़ार करूँगा, अल्लाह से माफ़ी मांगूँगा, क्योंकि कुछ औक़ात ऐसे हैं जो बाबरकत होते हैं, उसमें दुआ करने और दुआ की कबूलियत के ज़्यादा इम्कान होते हैं, जिसमें रात का हिस्सा, अल्लाह से मुनाजात और सहरी का वक्त। वलमस्तग़फ़िरीन बिलअसहार वस्साबिरीन वस्सादिक़ीन वलक़ानितीन वलमुन्फ़िक़ीन वलमस्तग़फ़िरीन बिलअसहार, सहरी के वक़्त अल्लाह से इस्तग़फ़ार करने वाले नेक लोग, तो सहरी के वक़्त अल्लाह से इस्तग़फ़ार करना इसकी बड़ी फ़ज़ीलत है। उस वक़्त तो अल्लाह ताला निदा लगा रहे होते हैं, आसमान दुनिया में तशरीफ़ ला कर, आसमान दुनिया में नुज़ूल फरमा कर, जैसे अल्लाह की शान को लायक है, हर रोज़ रात के आखिरी तिहाई हिस्से में अल्लाह ताला आसमान दुनिया में नुज़ूल फरमाते हैं, जैसे अल्लाह की शान को लायक है, और अल्लाह फरमाते हैं क्या कोई इस्तग़फ़ार करने वाला है जो मुझसे माफ़ी मांगे मैं उसको बख्श दूँ, क्या किसी की कोई हाजत कोई ज़रूरत है जो मुझसे तकाज़ा करें मैं उसकी ज़रूरत पूरी कर दूँ, तो मैं उस वक्त अल्लाह से तुम्हारे लिए इस्तग़फ़ार करूँगा। अल्लाहु आलम जो भी मुराद हो। इससे पता लगता है कि किसी बुज़ुर्ग से दुआ के बारे में इस्तग़फ़ार के बारे में कहा जा सकता है। अब ये वाक़िया तो पुरानी शरीयत का है, लेकिन पुरानी शरीयत की वो चीज़ें जिसको कुरान करीम में ज़िक्र किया गया है अच्छे तरीके से और उसको मनसूख नहीं किया गया, तो वो अहकामात हमारे लिए भी हैं, और ये बात सिर्फ पुरानी शरीयतों से साबित नहीं होती नेक और ज़िंदा बुज़ुर्ग से दुआ करवाना, बल्कि ये कुरान करीम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से भी ये बात मौजूद है।
सूरह निसा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, وَلَوْ أَنَّهُمْ يَظْلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا, سورہ نساء آیت نمبر 64. وَلَوْ أَنَّهُمْ يَظْلَمُوا أَنفُسَهُمْ, اور اگر بے شک وہ اپنے آپ پہ ظلم کر بیٹھے, لوگ مسلمان اگر لوگ اپنے آپ پہ ظلم کر بیٹھے, کسی سے کوئی کمی کوئی زیادتی ہو جائے, یہ ظلم ہوتا ہے, چھوٹا ظلم ہو بڑا ظلم ہو, صحابہ بھی انسان تھے ان سے بھی کمی کوتاہی ہو جاتی تھی, اور اگر بے شک یہ لوگ جب ظلم کر بیٹھے ہیں اپنے آپ پر, جا او کا پھر یہ آپ کے پاس آئیں, فاستغفر اللہ, پھر یہ اللہ سے بھی معافی مانگیں اپنے کوتاہی کی, اپنی کمی کی, واستغفر لهم الرسول, رسول بھی ان کے لیے اللہ سے استغفار کریں, اللہ سے ان کے لیے معافی مانگیں, لوجد اللہ تواب الرحیم, البتہ یہ وہ پائیں گے اللہ کو بہت رجوع فرمانے والا, بہت رحم کرنے والا. تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں بتایا کہ اگر صحابہ ان سے کوئی کمی کوتاہی ہو جائے جنگ احد کے موقع پر, جیسے آپ کی یعنی صحابہ کرام نادانی میں ان سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم عدولی ہو گئی, آپ نے کچھ لوگ کھڑے کیے تھے پہاڑ پر اور آپ نے فرمایا تھا کہ میرے حکم کے بغیر یہاں سے ہٹنا نہیں ہے, انہوں نے سمجھا کہ فتح ہو گئی ہے, بس اب آپ کا حکم فتح تک ہی تھا, حالانکہ آپ کا فرمانا یہ تھا جب تک میں نہ کہوں تب تک یہاں سے ہٹنا نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی کمی کوتاہی ہو جائے صحابہ سے, پھر وہ آپ کے پاس آئیں, پھر وہ اللہ سے بھی اپنی گناہ کی اپنی کوتاہی کی معافی مانگیں, اور نبی بھی ان کے لیے اللہ سے استغفار کرے, تو اللہ تعالیٰ رجوع, وہ اللہ کو رجوع کرنے والا رحم کرنے والا پائیں گے. تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دعائیں کرواتے تھے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے لیے دعائیں کرتے تھے, استغفار اور دیگر دعائیں. اور یہی بات سیدنا یوسف علیہ السلام کے بھائی اپنے باپ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم ہی خطا کار تھے, ہم سے ہی کمی کوتاہی ہوئی ہے, تو ہمارے بارے میں آپ اللہ سے استغفار کریں, آپ اللہ کے نیک بندے ہیں. تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان کی بات کی تردید نہیں کی, ان کی بات کی تائید کی اور کہا کہ میں ضرور تمہارے لیے اللہ سے معافی مانگوں گا, اور اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا بہت رحم کرنے والا ہے. تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ بزرگ کو, کسی بزرگ کو, نیک بندے کو, نبی کو دعا کے لیے کہا جا سکتا ہے. تو یہ دعا کے اندر وسیلہ اختیار کیا جاتا ہے, تو تین جائز وسیلوں میں سے یہ ایک جائز وسیلہ ہے. دعا کے اندر کچھ ایسے وسیلے ہیں, وسیلہ کا مطلب ہوتا ہے کسی کو اللہ سے قریب کر دینا, کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ایسے وسیلے, ایسی کچھ چیزیں ہیں وہ اختیار اعمال ہیں جو اختیار کیے جائیں تو انسان اللہ سے قریب ہو جاتا ہے اور دعا قبول ہو جاتی ہے. کچھ ایسے جائز وسیلے ہیں, کچھ ایسی ناجائز وسیلے ہیں کہ وہ انسان اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کرے, وہ وسیلہ جائز نہیں ہے. تو ہمیں جائز وسیلے اختیار کرنے چاہیے. اصل اصول یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ دعا کرنی چاہیے, خود اللہ سے دعا کرنی چاہیے. انسان اللہ کا برگزیدہ بندہ ہو, نیک ہو یا انسان گناہ گار ہو, اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلائے. دعا کرنا یہ اللہ کی عبادت ہے, اللہ سے مانگنا, تو اللہ سے ڈائریکٹ مانگنا چاہیے. جس طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقال ربکم ادعونی استجب لکم, تمہارے رب نے کہا کہ مجھے پکارو, میں تمہاری پکار کو قبول کروں گا, ضرور قبول کروں گا. اور آگے پھر اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو, اس پکارنے کو عبادت قرار دیا, یہ عبادت ہے. اور پھر صحابہ کرام نے سوال کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کو کیسے پکارا جائے, کہ اللہ کو پکارنے کے لیے کوئی واسطے وسیلوں کی ضرورت ہے. تو وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي, جب میرے بندے میرے بارے میں آپ سے سوال کریں تو اے اللہ کے رسول آپ جواب دے دیجئے, انی قریب, کہ میں قریب ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعان, میں پکارنے والے کی, دعا کرنے والے کی دعا کو سنتا ہوں, قبول کرتا ہوں مجھے جب بھی پکارے. تو اللہ کو ڈائریکٹ پکارنا چاہیے, یہ نہیں بہانے بنانے چاہیے کہ ہم گناہ گار ہیں, اللہ ہماری پتہ نہیں سنتا ہے کہ نہیں سنتا.
अल्लाह गुनाहगारों की नहीं सुनता तो फिर अल्लाह किन की सुनता है? अल्लाह नहीं सुनेगा तो कौन सुनेगा? तो अल्लाह को डायरेक्ट पुकारना चाहिए। और जब अल्लाह को पुकारना चाहिए तो कुछ ऐसे तरीके भी अल्लाह ने सिखाए हैं जिससे दुआ ज़्यादा कबूल होती है, उसके ज़्यादा कबूल होने का इम्कान होता है। वो जायज़ तीन वसीले हैं। उन तीन वसीलों में से एक वसीला अल्लाह को अल्लाह के अस्माउ सिफ़ात का, प्यारे प्यारे नामों का वास्ता दिया जाए दुआ करते वक्त। जैसे अल्लाह ताला सूरह आराफ़ में फरमाते हैं, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदउहु बिहा। तो मैं जिक्र कर रहा था कि अल्लाह को डायरेक्ट पुकारना चाहिए, अल्लाह से डायरेक्ट दुआ करनी चाहिए। कोई नेक बंदा हो, कोई गुनाहगार हो, अल्लाह को पुकारना चाहिए। हाँ, कुछ ऐसे वसीले भी हैं कि जिनको इख्तियार किया जाए दुआ करते वक्त, तो दुआ की कबूलियत के ज़्यादा इम्कान होते हैं। जायज़ वसीले ऐसे आमाल जो हमें अल्लाह से करीब कर दें, उनमें से दुआ करते वक्त, उनमें से एक अमल अल्लाह को अल्लाह के अस्मा व सिफात का वास्ता देना। अल्लाह ने हुक्म दिया है कि अल्लाह के प्यारे प्यारे नाम हैं, अल्लाह को उन नामों के साथ पुकारा जाए, अल्लाह को उन नामों का वास्ता दिया जाए। अगर अल्लाह से मग़फ़रत तलब करनी है तो अल्लाह को अल्लाह के गफूर होने का, अल्लाह की सिफ़त मग़फ़रत का अल्लाह को वास्ता दिया जाए। ऐ अल्लाह, आप बहुत बख्शने वाले हैं तो ऐ अल्लाह हमें बख्श दीजिए। ऐ अल्लाह, आप बहुत रहम करने वाले हैं, आप हम पे रहम कर दीजिए। ऐ अल्लाह, आप मुज़्तर और मजबूर लाचार लोगों की दुआएं सुनने वाले हैं, ऐ अल्लाह हमारी दुआ सुन लें। अम्मन युजीबुल मुज़्तर इज़ा दुआ। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने दुआ की, ऐ अल्लाह मुझे पकीज़ा औलाद अदा कर। कहा साथ ही, ऐ अल्लाह आप दुआओं को सुनने वाले हैं। रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबतन इन्नका समीउद दुआ। तो एक है कि अल्लाह को अल्लाह की सिफ़ात का वास्ता दिया जाए, अल्लाह ने इसका हुक्म दिया है दुआ करते वक्त, अल्लाह को अल्लाह की अजीम नामों का और अल्लाह की बेहतरीन सिफ़ात का वास्ता देना चाहिए। दूसरी बात जो अल्लाह ताला ने फरमाई है कि जब इंसान अल्लाह से दुआ करे तो इंसान अल्लाह से दुआ करते वक्त अपने अमल को पेश करे। ये दो बातें ऐसी हैं, इनमें अल्लाह से दुआ है, अल्लाह से दुआ के साथ अल्लाह को अल्लाह की सिफ़ात का वास्ता दिया जा रहा है, ये कोई तीसरी चीज़ दरमियान में नहीं है। और दूसरी चीज़, इंसान अपना अमल पेश करे, इसमें भी कोई तीसरी चीज़ अलग से दरमियान में नहीं है। डायरेक्ट अल्लाह को पुकारा जा रहा है, इंसान अल्लाह को पुकारे, अल्लाह के सामने अपनी हाजत रखे, अल्लाह के सामने हाथ फैलाए और इंसान ये कहे कि ऐ अल्लाह, मैंने आपको राज़ी करने के लिए ये अमल किया, मैंने आपको राज़ी करने के लिए ये अमल किया, ऐ अल्लाह मेरे इन टूटे फूटे अमाल के सदक़े मेरी ये दुआ कबूल कर ले। और ये बात भी अल्लाह ने सिखाई है कुरान में। सूरह फातिहा जो दुआ है, उस सूरह फातिहा में अल्लाह ताला दुआ करने का तरीका सिखाते हैं। पहले अल्लाह ताला अपनी तारीफ़ करते हैं, ये अल्लाह की तारीफ़ और अल्लाह के अस्माए हुस्ना का अल्लाह को वास्ता दिया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन। और फिर इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अल्लाह ने हमें सिखाया। सूरह फातिहा दुआ है, अजीम तरीन दुआ है। तो अल्लाह ने सिखाया, जब अल्लाह से दुआ की जाए तो अल्लाह के सामने अपना अमल पेश किया जाए कि ऐ अल्लाह, हम सिर्फ़ आपकी इबादत करते हैं, आपके अलावा किसी की इबादत नहीं करते, यह हमारा अमल है। तौहीद, तौहीद से बड़ा अमल क्या हो सकता है? वही या क्या नस्तईन, ऐ अल्लाह हम सिर्फ़ आपसे मदद मांगते हैं, हम किसी और से मदद नहीं मांगते, हम किसी दूसरे के सामने हाथ नहीं फैलाते। ऐ अल्लाह हमारा रब और हमारी दुआएँ सुनने वाला तो आप अकेले हैं, तो ऐ अल्लाह हमारी दुआ कबूल कर लें। तो अल्लाह को अपने नेक अमाल का वास्ता देना अल्लाह ने खुद सिखाया है। इसी तरह सूरह आले इमरान में अल्लाह ताला ने हमें दुआ सिखाई कि जो नेक लोग हैं वो किस तरह दुआ करते हैं। फरमाया कि वो दुआ इस तरह करते हैं, रब्बना इन्ना समिअना मुनादियन युनादी लिल ईमान अन आमिनु बिरब्बिकुम फआमन्ना रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना। ऐ अल्लाह, हमने एक मुनादी को सुना, निदा लगाने वाले को, वो ईमान की तरफ लोगों को पुकार रहा था, यानी नबी, कि अपने रब पर ईमान लाओ। तो ऐ अल्लाह, हमने उस मुनादी की, उस निदा लगाने वाले की, नबी की बात मान ली और ऐ अल्लाह हम ईमान ले आए। अभी हमारा अमल है, हम ईमान ले आए। तो ऐ अल्लाह, रब्बना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना, ऐ हमारे रब इसलिए हमारे गुनाह बख्शते कि हम आप पर ईमान लाएं। तो अल्लाह से दुआ करते हुए अल्लाह को अपने
नेक अमाल का जो किसी ने अल्लाह की रजा के लिए किए हों उनका वास्ता वसीला पेश करना चाहिए, अल्लाह ने खुद सिखाया है। इसी तरह सही हदीस मुबारका में वो तीन लोगों का जिक्र है, सही बुखारी वगैरह की हदीस में, बनी इसराइल के तीन लोग जो गार में फंस गए थे तो फिर निकलने की कोई राह नहीं निकलती थी, तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के सामने अपने नेक अमाल पेश करके जो हमने सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए किए हों हम अल्लाह से दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला इस पत्थर को, भारी पत्थर को जिसको हम हिला भी नहीं सकते, तो इसको अल्लाह ताला जो है वो ले जाए और हम गार से निकल जाएं। उन्होंने अपने अमाल पेश किए, नेक अमाल, और अल्लाह से दुआ की, अल्लाह ने सिर्फ दुआ से पत्थर हटा दिए, पत्थर जो उनसे हिल भी नहीं रहा था तो उसको अल्लाह ताला ने हटा दिया। तो बताया कि इंसान अल्लाह से दुआ करते हुए अपने नेक अमाल का वास्ता पेश कर सकता है, और मैं जैसे जिक्र कर रहा हूँ ये कोई तीसरी चीज़ नहीं है। अल्लाह को अल्लाह की सिफात का वास्ता देना दुआ में, या अल्लाह को अपने नेक अमाल का वास्ता देना, तो ये कोई तीसरी चीज़ नहीं है अल्लाह और बंदे के दरमियान। तीसरा जायज़ वसीला जो अल्लाह ने खुद सिखाया है कि अगर किसी से गलती हो जाए तो वो नबी के पास आए, खुद भी नबी से, खुद भी अल्लाह ताला से अपने गुनाह की माफ़ी मांगे और नबी भी उसके लिए इस्तग़फ़ार करें, नबी भी उसके लिए अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाएं। लवजदुल्लाह तवाब रहीम, तो वो अल्लाह को बहुत तौबा कबूल करने वाला, बहुत रहम करने वाला पाएंगे। तो ये तीसरा वसीला है जायज़ जिसका जिक्र यहाँ सूरह यूसुफ में भी हो रहा है। भाइयों ने कहा अपने बाप से कि अब्बा जी आप हमारे बारे में हमारे गुनाहों से माफ़ी मांगे। अब देखें कि ये जो तीसरा वसीला है ये भी डायरेक्ट अल्लाह को पुकारना है, डायरेक्ट अल्लाह को पुकारने के साथ किसी बुजुर्ग से भी कहा जा रहा है कि आप भी हमारे बारे में अल्लाह से दुआ करें। ये जायज़ है किसी जिंदा बुजुर्ग को कहना, इंसान खुद भी दुआ करे अपने लिए और वो नेक बुजुर्ग भी अल्लाह से उस इंसान के लिए दुआ करे। इसमें खुद भी दुआ करना शामिल है, जो सूरह निसा की आयत आपके सामने रखी है, अगर ये लोग अपने आप पे जुल्म कर बैठे फिर आपके पास आए फिर ये खुद भी अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करें और फिर रसूल भी इनके लिए इस्तिग़फ़ार करें। तो देखिए अब जो जब सहाबा किराम से कभी कोताही हो, इसी तरह हम में से किसी से कभी कोताही हो, सहाबा के नाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चले जाते थे, हम भी किसी बुजुर्ग के पास जा सकते हैं, लेकिन करना क्या होगा, खुद भी अल्लाह से दुआ मांगनी होगी और बुजुर्ग से कहना होगा आप भी हमारे बारे में अल्लाह से दुआ करें। ये एक तीसरा जायज़ वसीला है जिसका अल्लाह ताला ने हमें तवज्जो दिलाई है, इससे भी दुआ कबूल होती है। अब आप देखें इस तीसरे वसीले में भी डायरेक्ट अल्लाह से पुकार, अल्लाह से मांगा जाता है, इसमें भी अल्लाह और बंदे के दरमियान कोई चीज़ नहीं आ रही। मुझसे गलती हुई, मैं अपनी गलती की अल्लाह के सामने फरियाद करता हूँ और अल्लाह से कहता हूँ अल्लाह मेरी गलती, मेरी कमी कोताही माफ़ कर दे, मैं डायरेक्ट अल्लाह को पुकार रहा हूँ, लेकिन मैं साथ किसी बुज़ुर्ग, किसी आलम दीन, किसी अल्लाह के वली से भी कह देता हूँ, मैं जिसको समझता हूँ कि वो नेक है तो मैं उससे भी कह देता हूँ आप भी मेरे लिए दुआ करना, तो अगर वो भी मेरे लिए दुआ करे तो देखिए उसने भी तो डायरेक्ट अल्लाह को पुकारा है। मैं भी अपने बारे में, अपनी कमी के बारे में, कोताही के बारे में अल्लाह को पुकार रहा हूँ डायरेक्ट, और वो भी अल्लाह को पुकार रहा है कि ए अल्लाह इसको माफ़ कर दे। देखिए किसी के लिए दुआ की जा सकती है, इसमें कोई ममानियत नहीं है। क्या इंसान अपने लिए, अपने माँ बाप के लिए, अपने बुज़ुर्गों के लिए दुआ नहीं कर सकता? कर सकता है। हमें अल्लाह ने दुआ सिखाई है रब्बना अग़फिर ली वली वालिदैया वलिल मुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब, हज़रत इब्राहिम की दुआ है, ऐ अल्लाह मुझे भी माफ़ कर दे, मेरे माँ बाप को भी माफ़ कर दे। इंसान किसी के लिए दुआ कर सकता है, कोई शख्स फौत हो जाए माँ बाप तो बच्चे उनके लिए दुआ करें, तो ये नेक बच्चे हैं और ये सदका जारिया है इंसान के लिए, तो किसी के लिए दुआ हो सकती है। तो एक बंदा गुनाहगार है, ख़ताकार है, वो खुद भी अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे और किसी बुज़ुर्ग से कह दे कि आप भी डायरेक्ट अल्लाह को पुकारें और आप भी अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, तो ये बिल्कुल एक जायज़ वसीला है
तो ये इख्तियार करने की बिल्कुल इजाज़त है और अल्लाह ने ये सिखाया है। अब एक नाजायज़ वसीला है, लोग सारे जायज़ वसीले को छोड़कर जो अल्लाह ने सिखाए हैं एक नाजायज़ रास्ता इख्तियार करते हैं। वो क्या रास्ता इख्तियार करते हैं कि लोग मज़ारों पे चले जाते हैं और लोग कहते हैं कि ऐ अल्लाह इस बुज़ुर्ग के सदक़े मुझे माफ़ कर दे, और वो दलील क्या पेश करते हैं, कहते हैं देखो जी सूरह निसा में मौजूद है, सहाबा किराम को अल्लाह ने फरमाया है कि अगर ये सहाबा किराम अपने आप पे जुल्म ज़्यादती कर बैठे तो ये रसूल के पास आ जाएं, अगर रसूल ज़िंदा हो तो रसूल के पास आ जाएं, अगर रसूल अल्लाह के पास चले गए हैं तो उनकी कब्र पे आ जाएं। ये तो नहीं है कुरान की आयत में, ज़रा आयत दोबारा पढ़ लीजिए। ये तो नहीं है कि कोई ज़िंदा हो तो उसके पास जाके दुआ करा ली जाए, कोई फौत हो गया है तो उसकी कब्र पे जाके उसके वसीले से खुद ही दुआ कर ली जाए, ये तो नहीं लिखा इस आयत में। इस आयत में क्या लिखा है, अगर बेशक वो लोग अपने आप पे जुल्म कर बैठे हैं फिर वो आपके पास आए, आपके पास आने की बात है, आपकी कब्र मुबारक पे आने की बात नहीं है। अच्छा फिर आगे देखिए, फस्तग़फिरुल्लाह, वो खुद भी अल्लाह से इस्तग़फ़ार करें और रसूल भी उनके लिए इस्तग़फ़ार करें। ये शर्त बहुत ज़रूरी है कि वो नेक बंदा उनके लिए इस्तग़फ़ार करे, वो रसूल भी हो सकता है और मैंने जैसे जिक्र किया रसूल के अलावा कोई और नेक बंदा भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि अल्लाह का नबी ही हो, वो कोई अल्लाह का नेक बंदा हो सकता है लेकिन उसको उसके लिए उसका ज़िंदा होना ज़रूरी है कि वो बाकायदा अल्लाह से इस्तग़फ़ार करे, अल्लाह से दुआ करे। ये नहीं होगा कि हम अल्लाह के सामने किसी का वास्ता पेश करेंगे, अगर हमसे कमी हुई है हम अल्लाह से अपनी कमी कोताही की माफ़ी मांगेंगे डायरेक्ट, और किसी बुजुर्ग से कहेंगे कि आप भी दुआ करें हमारे लिए अल्लाह से डायरेक्ट, वो भी अल्लाह से दुआ करेगा। इसमें ये कहाँ से आ गया कि एक बंदा वो कब्र के पास जाए और कहे ऐ अल्लाह इस कब्र वाले के सदके मुझे माफ़ कर दे। वो कब्र वाले को तो हम कह नहीं सकते कि तुम मेरे लिए दुआ करो, वो तो अल्लाह के पास जा चुके हैं, वो तो हमारी पुकार भी नहीं सुनता। अल्लाह कुरान में सराह से फरमाते हैं وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ سورہ قاف میں، اس سے بڑھ کر گمراہ کون ہے جو کسی ایسے شخص کو پکارے جو قیامت تک اس کی پکار کا جواب نہ دے سکے، اس کی دعا قبول نہ کر سکے، بلکہ وہ اس کی دعا سے اس کی پکار سے ہی غافل ہو، اس سے بڑی گمراہی کیا ہوگی؟ اللہ اس کو کہتے ہیں یہ سب سے بڑی گمراہی ہے۔ وَمَنْ أَضَلُّ، اس سے بڑھ کر گمراہ کون ہوگا جو اللہ کے علاوہ کسی ایسی شخصیت کو پکارے، مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، جو قیامت تک اس کی بات کو اس کی دعا کو قبول نہ کر سکے، اس کی حاجت کو پورا نہ کر سکے، قیامت تک پورا نہ کر سکے۔ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ، بلکہ وہ تو ان کی پکار سے ہی غافل ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں کہ کسی نے انہیں پکارا بھی ہے۔ کوئی شخص زندہ ہو اتنی دور سے اسے پکارا جائے اسے آواز نہیں آتی، تو کوئی شخص اللہ کے پاس جا چکا ہو تو ہزاروں ٹن مٹی کے نیچے اسے ہم قبر کے پاس جا کر پکاریں یا دور سے پکاریں اسے ہماری آواز نہیں سنائی دیتی، وہ اللہ کے پاس جا چکا ہے، اب وہ دنیاوی اعتبار سے ہم سے بات چیت نہیں کر سکتا۔ اور پھر ہم قبر کے پاس جا کر اللہ کو پکاریں، چاہے اللہ کو پکاریں ہم، اور ہم اللہ کو پکار کر یا اگر ہم قبر کے پاس جا کر یہ کہیں اے قبر والے مجھے معاف کر دے، میری فلاں ضرورت پوری کر دے، یہ تو سری ڈائریکٹ شرک ہے۔ اور اگر ہم قبر کے پاس جا کر اللہ کو پکاریں اے اللہ اس قبر والے کے صدقے مجھے معاف کر دے، یہ بات بھی اس آیت کریمہ میں نہیں ہے۔ یہ آیت کریمہ تو بتا رہی ہے کسی بزرگ کے پاس جا کر ان سے دعا کرنے کا کہا جائے، تو وہاں قبر والا کیسے ہمارے بارے میں دعا کرے گا، اس کو ہمارے مسئلے کا کیسے پتہ لگے گا، ہم اسے دعا کرنے کا تقاضا کر رہے ہیں ہماری بات اس تک کیسے پہنچے گی، پھر وہ اللہ کے پاس جا چکا ہے وہ ہمارے بارے میں کیسے دعا کرے گا۔ تو کسی فوت شدہ کا واسطہ دینا اللہ تعالیٰ کو یہ جائز نہیں ہے، نہ صحابہ کرام سے ثابت ہے، قرآن کریم سے، حدیث مبارکہ سے، صحابہ سے، کسی سے بھی یہ ثابت نہیں ہے، نہ صحابہ کرام نے اس آیت کریمہ کا یہ مفہوم سمجھا ہے، سورہ نساء کی یہ آیت کریمہ جو میں نے آپ کے سامنے کھولی ہوئی آیت نمبر 64 صحیح بخاری کے اندر واضح طور پہ موجود ہے کہ جب بارش نہیں ہوتی تھی تو حضرت عمر اپنے دور میں کیا کیا کرتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے پاس آ جاتے ہیں، حضرت عباس کے پاس،
और हज़रत अब्बास से कहते कि आप अल्लाह से दुआ करें, आप नबी के चचा हैं, आप अल्लाह के प्यारे हैं, अल्लाह के करीबी हैं, अहले बैत में से हैं, तो आप अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह हम पे बारिश करे, और हम भी दुआ करते हैं। तो हज़रत उमर वगैरह वो भी दुआ करते, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास भी दुआ करते, और फिर हज़रत उमर कहा करते, हदीस मुबारक में मौजूद है वाज़ेह तौर पर, कि ए अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में इसी आयत की वजह से, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में अगर हम पे बारिश ना होती तो हम नबी के पास जाकर हम नबी से दुआ करवाया करते थे, खुद भी दुआ करते, नबी से दुआ करवाते, बारिश हो जाया करती थी। जैसे वो एक मशहूर वाक्य है, नबी सल्लम खुतबा दे रहे थे जुमे का, तो एक बदू आया और बदू ने कहा कि दुआ कर दीजिए, सहाबा के नाम ने भी दुआ की, नबी सल्लम ने भी दुआ की, बारिश हो गई। नबी सल्लम की हयात तय्यबा में हम नबी के पास आकर नबी से दुआ का तकाजा करते, नबी दुआ करते, हम भी दुआ करते, तो बारिश हो जाया करती थी। तो ए अल्लाह ताला, अब नबी तो अल्लाह के पास जा चुके हैं, तो तुम्हारे दौर में बात, ए अल्लाह अब हम नबी के चचा के पास आए हैं, जो हयात हैं, जो जिंदा हैं हज़रत अब्बास, और ए अल्लाह अब हम भी दुआ करते हैं और नबी के चचा भी दुआ करते हैं, तो ए अल्लाह हम पे बारिश बरसा दें। तो हज़रत अब्बास दुआ करते और सहाबा दुआ करते, बारिश हो जाया करती, सही बुखारी की हदीस है। अब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मदीना तय्यबा में मौजूद है, वहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक कब्र भी मौजूद है, तमाम सहाबा किराम भी मौजूद हैं, और सब के सब हज़रत अब्बास के पास जा रहे हैं, नबी सल्लम के पास नहीं जा रहे। नबी सल्लम ज़्यादा अल्लाह के मुकर्रब थे कि हज़रत अब्बास, नबी सल्लम, लेकिन सहाबा किराम नबी सल्लम की कब्र के पास नहीं जाते थे, क्योंकि इस आयत करीमा का ये मफहूम है ही नहीं कि नबी की कब्र के पास जाया जाए, या अपने घर बैठे नबी को वास्ता बना लिया जाए, वसीला बना लिया जाए अल्लाह से दुआ करते हुए, ये जायज़ नहीं है, ना इस आयत करीमा का ये मफहूम है। अल्लाह से दुआ डायरेक्ट होनी चाहिए, ये जो तीनों वसीले की जायज़ सूरतें उनमें अल्लाह से दुआ होती है, उनमें दरमियान में किसी को वास्ता नहीं बनाया जाता। लेकिन ये जो चौथी सूरत है, अब लोग वसीले की सारी जायज़ सूरतें छोड़कर ये नाजायज़ सूरत इख्तियार करते हैं, ये अल्लाह को डायरेक्ट पुकारना है ही नहीं। और फिर देखिए इसमें कबाहत क्या है, बहुत बड़ी, इसमें अल्लाह को वास्ता दिया जा रहा है अल्लाह की किसी मखलूक का, चाहे वो अल्लाह की कितनी करीबी क्यों नहीं है। क्या अल्लाह पर किसी का इतना हक है कि अल्लाह किसी की बात ना टाल सके? अल्लाह को बकायदा हक और वास्ता दिया जाता है, ए अल्लाह मैं नबी के हक से और नबी के वसीले से दुआ करता हूँ। यानी क्या नबी अल्लाह के ऊपर नबी का ज़ोर चलता है कि अल्लाह का नबी पर ज़ोर चलता है? यानी अल्लाह को नबी का वास्ता देने का क्या मतलब है? ये ऐसे कि जैसे कोई बंदा किसी के पास जाए, वो उसका काम ना करे, तो वो उसको कहे कि मैं तुम्हें तुमसे बड़े ओहदेदार का वास्ता देता हूँ, तुम ये काम करो। भाई जब हम दुनिया में किसी को उसके बड़े ओहदेदार का वास्ता देते हैं तो वो डर जाता है, वो कहता है अच्छा इसका बड़े ओहदेदार से रब्ता है, ये मेरी शिकायत कर देगा। तो क्या जब हम अल्लाह से दुआ करते हैं और अल्लाह से दुआ करते हुए नबी का वास्ता देते हैं, तो हम इस नीयत से नबी का वास्ता देते हैं कि नबी अल्लाह से बड़े हैं और नबी के अल्लाह पे ज़ोर चलता है? वाले याज़ुबिल्लाह, अल्लाह पर तो किसी का ज़ोर नहीं चलता। अगर आपने दुआ करनी है अल्लाह ताला से और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा करना है, तो नबी के हक की बात ना करें, फिर आप ये कहें, अपना अमल पेश करें, ए अल्लाह मुझे आपके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है, तो ए अल्लाह मैं अपने इस अमल के सदके मैं आपसे दुआ करता हूँ, आप मुझे माफ़ कर दें, अल्लाह से डायरेक्ट दुआ करें और नबी से अपनी मोहब्बत का तज़किरा करें, यह आपका अमल है, ये आपको फ़ायदा देगा। देखिए दुआ बंदे का अल्लाह के साथ एक अमल है, ताल्लुक है अल्लाह के साथ। दुआ के अंदर या तो बंदा अल्लाह से दुआ करे, अपनी आजिज़ी जाहिर करे, और या बंदा अल्लाह ताला की अजमत और अल्लाह की शान बयान करके अल्लाह से मांगे, ये एक फितरी चीज़ है। दुनिया में कोई इंसान किसी मालदार शख्स से तकाजा करता है, उसकी तारीफ़ें करता है, तारीफ़ें करके उसके तो उससे कहता है कि मेरा तआवुन कर दो, या अपनी आजिज़ी अपनी मुश्किलात बताता है। तो दुआ के अंदर इंसान को अल्लाह के सामने या तो अपनी आजिज़ी अपना अमल पेश करना चाहिए, या अल्लाह की
अजमत और अल्लाह की शान और अल्लाह की सिफात का वास्ता पेश करना चाहिए। जब एक इंसान अल्लाह से दुआ करते हुए किसी तीसरी शख्सियत का जिक्र करे, वो चाहे कितना ही नेक क्यों ना हो, कि किसी तीसरी शख्सियत की नेकी और किसी तीसरी शख्सियत का अल्लाह के यहाँ मकाम की वजह से अल्लाह मुझे क्यों माफ़ करेंगे। यानी मैं कहूँ कि ऐ अल्लाह मेरे माँ बाप बहुत नेक थे, तो ऐ अल्लाह मेरे माँ बाप की नेकी की वजह से मुझे माफ़ कर दे, तो ये दुआ सही नहीं है। इसलिए सही नहीं है कि अगर मेरे माँ बाप नेक हैं, मैं नेक नहीं हूँ, तो माँ बाप की नेकी की वजह से मुझे माफ़ी क्यों मिले। ऐ अल्लाह आपके नबी आपके बड़े बरगुजीदा थे और बहुत नेक थे और उन्होंने आपकी बड़ी इबादत की, और तो उनके सदक़े मुझे माफ़ कर दें। भाई वो तो नबी की नेकी है, नबी की नेकी से मुझे माफ़ी क्यों मिलेगी। मैं दुआ मांगूँ अल्लाह ताला से, तो दुआ के अंदर या मेरा अमल होना चाहिए या अल्लाह की शान और अल्लाह की सिफात होनी चाहिए। ये बिल्कुल ऐसी बात है जैसे कोई उस्ताद किसी शागिर्द से कहे कि उस्ताद साहब पेपर हुए हैं तो फलां हमारी क्लास का लड़का वो बहुत मेहनती है, वो हमेशा फर्स्ट आता है, तो मुझे आप नंबर दे दें, मुझे पास कर दें। तो उस्ताद कहेगा उसको कि भाई अगर फलां स्टूडेंट मेहनती है, फर्स्ट आता है, तो मैं तुम्हें क्यों फिर नंबर दूं, मैं उसको नंबर क्यों ना दूं। यानी जब किसी से बात करूं उसके अंदर मेरा अमल होना चाहिए कि मैं मेहनत करता हूं, मेरा ये मसला है, मेरी ये मजबूरी है कि मैं पढ़ नहीं सका, तो किसी दूसरे का मैं मेहनत और किसी दूसरे की काबिलियत का वास्ता कैसे दे सकता हूँ किसी को। तो वसीले की ये सूरत कि अल्लाह को किसी की ज़ात का, किसी की जाह का वास्ता दिया जाए, किसी के हक का वास्ता दिया जाए, ये अल्लाह की शान के ख़िलाफ़ है, ये अल्लाह को डिग्रेड करने के मुतरदिफ़ वाली आज़ुबिल्ला। अल्लाह पर किसी का हक नहीं चलता, चाहे वो अल्लाह का नबी और वली क्यों ना हो। हाँ, आप अल्लाह के सामने अगर दुआ करें और आपको नबी का किसी नेक शख्सियत जो ज़िंदा है उसके पास जाके दुआ करवाएं, वो दुआ करें बाकायदा आपके लिए, वो ठीक है। लेकिन अगर किसी नेक शख्सियत का जिक्र करना जो फौत हो चुकी है, तो फिर आप उसके साथ अपने ताल्लुक़ का जिक्र करें और आप कहें कि आप कोई अमल पेश करें उस शख्सियत के हवाले से। आप कहें कि ऐ अल्लाह मुझे आपके नबी से बड़ी मोहब्बत है, मैं ये एक नेक अमल है, मैं इस मोहब्बत के वसीले से जो मुझे आपके नबी से है मैं आपसे दुआ करता हूँ आप मेरा ये मसला हल कर दें, बिल्कुल जायज़ है। लेकिन ये कहना जायज़ नहीं है कि अल्लाह से कहें कि अल्लाह नबी के वास्ते से मुझे माफ़ कर दे, ऐ अल्लाह फलां बुज़ुर्ग के वास्ते से मुझे माफ़ कर दे। अल्लाह पर किसी का कोई ज़ोर नहीं चलता। अल्लाह ताला तो इतनी शान वाले हैं और इतने बेनियाज हैं कि अल्लाह ताला नबी का वास्ता छोड़ें, नबी ख़ुद भी दुआ करें तो अल्लाह चाहे तो कबूल करें, चाहे तो ना करें। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से तीन दुआएं की एक मौके पर, अल्लाह ने दो कबूल कर ली, एक कबूल नहीं की कि उम्मत के अंदर फ़िरका वारियत ना हो। मशहूर हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से दुआ करते रहे कि अबू तालिब के बारे में, और उनके फौत होने के बाद दुआ की तो अल्लाह ने मना कर दिया दुआ करने से। अल्लाह ने हिदायत नहीं दी, इन्नका ला तहदी मन अहबबता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा। तो अल्लाह को किसी नबी वली का वास्ता देने का मतलब क्या है, ये तो जायज़ नहीं है। हाँ, ये सूरत जायज़ है, इस सूरत को छोड़कर फौजशुदा बुज़ुर्गों का वास्ता देना वो जायज़ नहीं है। ये जो जायज़ सूरत है वो ये है कि किसी नेक बुज़ुर्ग के पास जाकर उसे दुआ करने का कहा जाए। यही मामला यहाँ है, हज़रत यूसुफ़ के भाइयों ने कहा अपने बाप से कि अब्बा जान आप हमारे बारे में अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करें। भाई ख़ुद भी इस्तिग़फ़ार कर रहे थे और तो उन्होंने कहा कि आप भी हमारे बारे में इस्तिग़फ़ार करें। तो बाप ने कहा कि मैं तुम्हारे बारे में इस्तिग़फ़ार करूँगा, या तो रात के वक़्त इस्तिग़फ़ार करो। फौरी इस्तिग़फ़ार नहीं किया उनके लिए उनके सामने, या तो मुराद ये है कि मैं अकेले में रात की तन्हाई में तहज्जुद के वक़्त सहरी के वक़्त तुम्हारे बारे में इस्तिग़फ़ार करूँगा, या मुराद है कहते यूसुफ से पूछ कर कि वो तुम्हें माफ़ करते हैं कि नहीं करते, मैं तुम्हारे बारे में इस्तिग़फ़ार करूँगा, वादा कर लिया कि इस्तिग़फ़ार करूँगा।
अल्लाह बख्शने वाला रहम करने वाला है। तो ये वसीले के दुआ में जायज़ तीन वसीले जायज़ हैं, इन वसीलों से अल्लाह से दुआ करनी चाहिए, इसके अलावा कोई और सूरत जायज़ नहीं है। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।